आखिर रॉकेट लॉन्च से पहले लोग इतना लाख लीटर पानी क्यों बहा देते हैं, वो भी कुछ सेकेंडों में। तुमको लग सकता है कि ये हीट को एब्जॉर्ब करने के लिए किया जाता है, बट इसका मेन रीजन है आवाज। हाँ, तुमने सही सुना, क्योंकि जब एक रॉकेट लॉन्च किया जाता है तो उसकी आवाज 200 डेसिबल तक पहुंच जाती है, जो कि इतनी ज्यादा तेज होती है कि खुद रॉकेट को ही ब्लास्ट कर दे। इसलिए साइंटिस्ट एक वाटर डिल्यूक सिस्टम का यूज करते हैं। वो लोग लाखों लीटर पानी को कुछ ही सेकंड में छोड़ देते हैं, जो साउंड को एब्जॉर्ब करता है, हीट को कम करता है और रॉकेट को बचाता है, क्योंकि ये एक बैरियर की तरह काम करता है जहां पानी सब कुछ एब्जॉर्ब करके वेपराइज हो जाता है, साथ ही साथ उससे आने वाली आवाज को भी रोकता है। वेल, तुमको इतने पैसे में रॉकेट तो नहीं मिलेगा, बट मेरा सब्सक्राइब बटन जरूर मिल जाएगा, तो ऑफ कोर्स दबाना मत भूलना।